अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं? ठीक है, खैरियत से? किधर से आए हैं आप? मैं बडगाम से हूँ। बडगाम से। क्या इशू है आपका? सर ये इधर पैन हो गया गर्दन में? जी सर। और स- और ये पीछे बैक कब से पे आपको दर्द है ये 3 दिन हो गए सर। 3 दिन से? जी सर। कोई काम वगैरह हैवी आपने किया? जिम करते हैं? जी जिम भी करता हूँ सर और अच्छा, ठीक है। पढ़ता हूँ तो। अब मुझे बताना है, सर्वाइकल यहाँ पेन है जी सर। या पेन ज़्यादा है? जी ठीक है। यहाँ पे मुझे बताएं, ये पेन हो रहा हाँ है? जी सर। ज़्यादा पेन है आपको? हाँ हाँ ठीक है। मुझे लो बैक का बताएं, अब बताएं, पेन है? हाँ इधर भी है। ज़्यादा पेन है? जी सर। ठीक है। अच्छा, आप आए इधर, लेटें, रिलैक्स हो गए। सीधे। सीधे लेटें, स्ट्रेट लेटना है। पीछे हैं, पीछे हैं, बेड से पीछे आएंगे। और पीछे। बहुत ज़्यादा रिलैक्स, बिल्कुल रिलैक्स। ठीक है, आप गर्दन को रिलैक्स छोड़ेंगे। रिलैक्स, रिलैक्स। क्रैक्स के बाद ट्रैक्शन ज़रूरी है। ठीक है। ये सर्वाइकल ट्रैक्शन। अब आप आराम से उल्टा लेटेंगे। पीछे की तरफ रिलैक्स, बिल्कुल रिलैक्स होना। लो बैक पेन आपने बताया था यहाँ पे? जी दर्द हो रहा है? जी सर। ठीक है। लंबा सांस लें, रिलैक्स छोड़ें। रिलैक्स, रिलैक्स छोड़ें। मेरी तरफ मुड़े। नीचे वाली टांग रिलैक्स रखें। यहाँ से आप थोड़ा सा उठाएं। बॉडी को बिल्कुल रिलैक्स छोड़ना, ढीला छोड़ें। ढीला। हाँ, दूसरी तरफ मुड़े। ठीक है। नीचे रिलैक्स करें। नीचे नीचे स्ट्रेट हो। इसको यहाँ पे ऐसे। यहाँ से थोड़ा सा कर। यहाँ पे बिल्कुल बॉडी रिलैक्स रखें। आप आराम से साइड नंबर उठेंगे, साइड साइड नंबर किस तरह आप फील कर रहे हैं? जी सर रिलैक्स हो गया। रिलैक्स में मसल्स आप खड़े आगे की तरफ झुकें, नीचे जाए जाए। पेन है? जी सर इससे बाद मीटिंग में पेन खत्म? खत्म। बिल्कुल नहीं है? जी सर्वाइकल का बताया मुझे। पेन है? मेरा भी नहीं। पेन हो रहा है? मेरा भी अब हो रहा है? अभी नहीं है सर। किसी पोजीशन में भी पेन है? पेन हो रहा है? नहीं सर। बस इस साइड पे ऐसे घुमाएं, इस तरह से। बैक में पेन है, जी सर। दूसरी साइड पे पेन। बिल्कुल ठीक हो गया? जी सर। कट हो गया? जी सर। अब थैंक यू। करना लास्ट